एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार खसब पारद आज 20 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना। तेज आग को केउं अंचल को केते प्रतिशत वर्षा हेब केउं अंचल को यार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नहीं संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल में प्रथम थर पई वीडियो देखुतांती ताहले एबे सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथमे आम चैनल में पाई परिबे। ताहले लेट न करी चलंतु खबर उपर नजर पकाइबा। तबे सूचना अनुसार आसंता 12 तारिख पर्यंत ग्रीष्म प्रभाव देखा जाउनी। आज राज्य में काल बैशाखी वर्षार परिमाण बढ़िबो। स्थाने स्थाने घड़घड़ी सह हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हो पारे। एबे नियमित वर्षा हेबार संभावना रही। 10 तारिख जाए राज्य में भल वर्षा हेबो। एहार प्रभाव में ताती पूरा कमिजिबो। तेबे आसंता 3 दिन भितर राज्य में तापमात्रा 4 ରୁ 6 डिग्री सेल्सियस कमिबा संभावना रही। तेबे दक्षिण झारखंड और पार्श्ववर्ती अंचल उपर एक घूर्णिबलय रही। पश्चिम पटु शुष्क पवन आसुथिबा बेले बंगोपसागर आसुथिबा सामुद्रिक पवन और जलीय बाष्प मिश्रण में काल बैशाखीर संभावना अधिक रही। एहार प्रभाव में आसंता 4 ରୁ 5 दिन विस्तृत अंचल में घड़घड़ी सह पवन वर्षा कुआपथर माड़ होबार संभावना रही। तेबे आज राज्यर अनेक स्थान में वर्षा हेबो। तेबे मयूरभंज, बालेश्वर, केन्दुझर, गंजाम, गजपति, कंधमाल में वज्रपात, धूलीझड़ 40 ରୁ 50 किमी पवन सह वर्षा हेबार आशंका रही। एथिपाई ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। एथिसह भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, नयागढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, कलाहांडी, नवरंगपुर, रायगड़ा और कोरापुट रे वज्रपात सह 40 ରୁ 50 किमी पवन हो पारे। तेबे आसंता 8 और 9 तारिख में भी विभिन्न स्थान में वर्षा सह किछि जगह रे प्रबल वर्षा और घड़घड़ी सह पवन होबार आशंका रही। तेबे आपण माने वर्तमान भिडियोटी को केउं जिल्लारू देखुछन्ती एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणातु। जय जगन्नाथ।